जय श्री कृष्ण मित्रों आपका स्वागत है हमारे चैनल पर आज हम जानेंगे कि वास्तुशास्त्र के अनुसार घड़ी को घर या ऑफिस में किस दिशा में लगाना सबसे शुभ माना जाता है अगर आप समय के साथ सफलता चाहेंगे तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें वास्तुशास्त्र के अनुसार घड़ी केवल न समय दिखाती है बल्कि हमारे जीवन की ऊर्जा और गति का प्रतीक भी मानी जाती है एक गलत दिशा में लगी घड़ी आपके जीवन और रुकावटें अशांति और अव्यवस्था ला सकती है घड़ी लगाने की सबसे शुभ दिशा है पूर्व दिशा पूर्व दिशा सूर्य की दिशा है और यह सकारात्मक ऊर्जा तरक्की और नई शुरुआत का प्रतीक होती है इस दिशा में घड़ी लगाने से जीवन की नई ऊर्जा और प्रगति बनी रहती है अगर पूर्व दिशा में घड़ी लगाना संभव ना हो तो आप उसे उत्तर उस दिशा में भी लगा सकते हैं उत्तर दिशा धन ज्ञान और सफलता की दिशा मानी जाती है यह दिशा आपको स्थिरता और मानसिक शांति प्रदान करती है दक्षिण दिशा में घड़ी लगाना अशुभ माना जाता है पश्चिम दिशा में भी घड़ी लगाने से समय गति धीमी इन दिशाओं में घड़ी लगाने के रुकावटें और नकारात्मक ऊर्जा बढ़ा सकता है बंद या खराब घड़ी कभी भी दीवार पर न रखें घड़ी हमेशा समय पर चलनी चाहिए टूटी हुई या रुकी हुई घड़ी यार घर में पे न रखे नकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाती है घड़ी ऐसी जगह लगाए जहाँ से घर के सभी लोग उसे आसानी से देख सके तो दोस्तों अब आप जान गए हैं कि घड़ी लगाने की सही दिशा क्या है और किस दिशा से बचना चाहिए अगर आपको ये जानकारी उपयोगी लगी है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाइए धन्यवाद